पकड़ू यीशु के करीब ले जा। हाँ पवित्र आत्मा तू ले चल। पकड़ू यीशु के करीब ले जा तू। ईमान में बढ़ा जीना सिखा। खुदा हमारे विश्वास को बढ़ा जीना सिखा। सच्चाई की राहों पे तू चलना सिखा। पकड़ू यीशु के करीब ले जा। पूरी बदलो शरणों पर यीशु के करीब ले जा। यीशु ही सहारा मेरा, यीशु ही कफारा मेरा, सबको बचाने वाला, पाप से मिलाने वाला। ओ प्रभु तुम्हें ही अमर सहारा और पिता, प्रभु तुम्हें ही अमर परमेश्वर और बापा, और तुम्हें ही हमको पिता और सहित भेंट करे बार परमेश्वर और यीशु ही सहारा मेरा, यीशु ही कफारा मेरा, सबको बचाने वाला, पाप से मिलाने वाला, सबको बचाने वाला, पाप से मिलाने वाला। पकड़ू यीशु के करीब ले जा। ले चल पवित्र आत्मा। पकड़ू यीशु के करीब ले जा। पाप से निकला यीशु और दुनिया में आया, जो भी ईमान लाया जिंदगी का ताज पाया। प्रभु जी की तमठारे विश्वास करे बापा, प्रभु तुम्हें तारी बंदे से अनंत जीवन रो मुकुट तुम्हें रखी अछ बापा। पवित्र आत्मा हमर विश्वास को तुमर प्रति, तुमर वाक्य प्रति आहुरी बढ़ाओ बापा। पाप से निकला यीशु और दुनिया में आया, जो भी ईमान लाया जिंदगी का ताज पाया, जो भी ईमान लाया जिंदगी का ताज पाया। पकड़ू यीशु के करीब ले जा। हाँ पवित्र आत्मा। पकड़ू यीशु के करीब ले जा। ईमान में बढ़ा जीना सिखा। ईमान में बढ़ा जीना सिखा। सच्चाई की राहों पे तू चलना सिखा। पकड़ू यीशु के करीब ले जा। पकड़ू यीशु के करीब ले जा। पवित्र आत्मा तू ले चल, तू ले चल, तू ले चल, तू ले चल पवित्र आत्मा। री बाबा शबा बाबा बाबा खरबा रिखंदला शब्रदला खनसिया खरबा बाबा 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 रुदला मशिया रदला खनमा शबा बाबा। समस्त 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 मुख खोले उच्चार करे। रिंदला सबदला खनमा शबा बाबा बाबा रुबदला खनमा सिया खरबा। थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू लॉर्ड। रिबा बाबा खरबा दला मशबा बाबा बाबा शब्रा दला खनमा सिया खरदा निवाना दला मशबा बाबा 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 रिदा ला खनमा सिखना मशबा बाबा बाबा बाबा
Rikandala shabrada la kana masika raba baba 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 baba. Rubadala shaba baba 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 karabada la kana masia karaba baba. Shandoro sekerebe. Ridala shabada la kana makara baba baba baba. Rimana dala shaba baba baba karaba. प्रभु तमर उपस्थिति बागु चुपिते रिमाना दल खनामा शिया करबंदा लबा शबा बाबा प्रभु 40 दिन फास्टिंग प्रेयर रे पवित्र आत्मा तुम्हें हमको ज्योति सदृश बापा तुम्हें आहुरी पिता प्रकाशमान करू अछो पिता में धन्यवाद दउछु यीशु राजा थैंक यू लॉर्ड रिवंदला वाशबा बाबा बाबा खरबा रिखंदला वाशब्रदला सियाराना ना खरबा मैं भूखा रहूं तुम मन्ना बरसा देना Sadie
रही है ये पवित्र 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 तू ही तो यहोवा आवाज आसमां में गूंज रही है ये पवित्र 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 तू ही तो यहोवा आवाज हाँ प्रभु जे स्वर्ग रे बापा दूत माने दिवारात्र पवित्र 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 करी तुम महिमा करूछंती बापा पृथ्वी रे मध्य पिता में बापा महिमा करू बापा आसमां पे गूंज रही है ये पवित्र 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 तू ही तो यहोवा दूतों ने मिलकर फिर एक नया गीत ऊंचे सुरों में है गाया वही नया गीत बन के मेरा मीत मेरे लबों पे है आया Thank you Lord Jesus hallelujah divada mashallah baba karada lakhanasiya karaba दूतों ने मिलकर फिर एक नया गीत ऊंचे सुरों में है गाया वही नया गीत बन के मेरा मीत मेरे लबों पे आया क्या साज वो बजाते हैं वो क्या उनको बजाने वाले हैं तख्ते जुलाले हैं जिसका लगा तख्ते जुलाले हैं जिसका लगा वो तू ही तो यहोवा आवाज आसमां पे गूंज रही है ये पवित्र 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 तू ही तो यहोवा आवाज आसमां पे गूंज रही है ये पवित्र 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 तू ही तो यहोवा प्रभु दाऊद जेपरी बापा तुमार आराधना रे हजी जाउथिले बापा तुमार उपस्थिति रे हजी जाउथिले बापा पवित्र आत्मा हमर ऊपर मध्य से आत्मा ढाली दियो बापा से आराधना रो आत्मा हमर भीतर ढाली दियो पवित्र आत्मा जेपरी बापा हमें मध्य से आत्मा रे तुमार आराधना करी तुमार उपस्थिति रे जेपरी में हजी जीव बापा रिबदलना शब्ददल खनसिया करबा रुखदलना शब्द बाबा बाबा करबा दल खनसिया करबा दाद में देखो यहोवा के आंगन में झूम झूम कर गाए उसकी परस्तिश में ऐसा वो नाचे कि पाँव भी टूटने न पाए दाद में देखो यहोवा के आंगन में झूम झूम कर गाए उसकी परस्तिश में ऐसा वो नाचे कि पाँव भी टूटने न पाए मैं भी गाऊं जैसे गाऊंगा मैं भी उसकी परस्तिश में नाचूंगा मेरे लबों पे है उसकी सना मेरे लबों पे है उसकी सना वो तू ही तो यहोवा आवाज आसमां पे गूंज रही है ये पवित्र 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 तू ही तो यहोवा आवाज आसमां पे गूंज रही है ये पवित्र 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 तू ही तो यहोवा ओ प्रभु तुम्हें पवित्र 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 अति पवित्र परमेश्वर टा बापा स्वर्ग तमर सिंहासन पृथ्वी तमर पाद पिंडोटे बापा ओ प्रभु हमर स्तुति रो सिंहासन तुम्हें विराजमान हमार परमेश्वर टा राजा हमर स्तुति रो सिंहासन तुम्हें विराजमान हुआ पिता रिबदलमा शब्ददल खनमसिया करबा रूपदलमा शबबा बाबा करबा ओ प्रभु में संसार विषय मांगू ना हूँ बापा हमें तुम्हारी उपस्थिति मांगू अच्छो बापा जब मैं खाना चलने तुम्हारी उपस्थिति रे पिता हमें भी चाली बापा चाहूँ अच्छो तुम्हारी उपस्थिति रे बापा सब बुराई रो सब अपराध रो सब पाप रो को पृथक करो पवित्र आत्मा ओ प्रभु यीशु राजा थैंक यू लॉर्ड जीसस हालेलुया होसाना समस्त निज हाथ परमेश्वर करे उठावा मन व्यक्त
और समझते कहो आवाज आसमां पे गूंज रही है, पवित्र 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 तू ही तो यहोवा। आवाज आसमां पे गूंज रही है, पवित्र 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 तू ही तो यहोवा। तू पवित्र पवित्र है, तू पवित्र पवित्र है, तू पवित्र है पिता, तू पवित्र है पिता। तू पवित्र पवित्र है, तू सच्चा है प्रभु, तू झूठा नहीं है, तू पवित्र तू सच्चा है प्रभु, तू झूठा नहीं, तू पवित्र तुमे जेपरी पवित्र आमको मध्य तुमे पवित्र करूछ। धन्यवाद प्रभु ए 40 दिन उपवास यात्रा रे पिता तमे हम समस्त को सफल करूछ अपन वाक्य द्वारा बाबा, हमको समस्त को बनाउछ पिता। धन्यवाद समस्त को मजबूती रे ठिया करूछ बाबा, हमें धन्यवाद होछ बाबा। तार सहित बाबा जहार जहार भी जे कौन प्रॉब्लम अच्छी बाबा, चाहे सेटा शारीरिक हो, चाहे सेटा मानसिक हो, चाहे सेटा आत्मिक हो, चाहे सेटा आर्थिक प्रॉब्लम हो बाबा, सब विषय पिता तुम्हें सुस्थ करूछ, ठीक करूछ पिता, और तुम्हार महिमा लगे साक्षी पर छिड़ा करूछ बाबा। आमे धन्यवाद होछ कारण तुम्हार उपस्थिति आमर जीवन को बदले देते बाबा, आमर चाली चलन, आमर व्यवहार, आमर कथाबार्ता, आमर सब परिस्थिति को पिता बदले देते बाबा। प्रभु तुम्हार उपस्थिति आमर निमंते यथेष्ट होते बाबा। धन्यवाद प्रभु यीशु। आज उपवास प्रार्थना रे पुनर्बार पिता आमे तुम्हार स्वागत करूछु बाबा। तमे आसो पवित्र आत्मा, आ तमे आम सहित कथाबार्ता हुआ पवित्र आत्मा। जहाँ भी तुम्हें हमको सिखाइबा पे चाहूँच, तमे आसो, तमे हमको सिखाओ, और परमेश्वर हमर वाक्य आमर हृदय रे छापी दियो पवित्र आत्मा। जे प्रिया में प्रभु तुम्हार विरोध रे पाप नहीं करू बाबा। थैंक यू लॉर्ड जीसस, हालेलुया। प्रत्येक विषय को तुम्हार उपस्थिति रे तुम्हार हस्त रे दउछ बाबा। समस्त को पवित्र आत्मा तुम्हें आवरी नियो पवित्र आत्मा, तुम्हार रक्त रे तुम्हें ढांकी दियो पवित्र आत्मा। पवित्र आत्मा मु नुहे मात्र मोर मुख दे तुम्हें कथा कहो पवित्र आत्मा। थैंक यू लॉर्ड जीसस। समस्त हृदय खोली जाओ बाबा, समस्त आँखि खोली जाओ बाबा, समस्त बुद्धि रूप द्वार खोली जाओ बाबा। शैतान प्रत्येक प्लानिंग नष्ट हो जिसु प्रभु। धन्यवाद हो बाबा। सब महिमा गौरव स्तुति प्रशंसा में तुमको दे प्रभु। तुम्हें प्रार्थना सुनी छो, उत्तर दे छो, धन्यवाद। जिसु को नारे मांगो समस्त के आमेन आमेन।